आपका स्वागत है इस नई वीडियो में। आप जैसा देख रहे हैं, हमने आज आपको एक ज़बरदस्त चीज़ लाई है। 1 घंटा पूरा बर्बाद हुआ था। चलो बता देंगे। चलो ओके। हाँ दोस्तों, ये रही हमारी मेहनत। पूरे 1 घंटा ली थी पकड़ने में, भगा के डाल दी। बड़ी मुश्किल से पकड़ में आई। थोड़ा खाना खाई है, उसका गेहूँ वहाँ पे गई है। इसे हम हमेशा याद रखेंगे। अभी हम जा रहे इसे बेचने। इसके बदले एक मुर्गा लेके आएंगे। इसके बदले में फिर क्या करता? ला लेते। हमारे ये 2 साथियों ने, ये एक साथी मिलके, ये एक साथी, तीसरा काम के ये एक साथी और मैंने मिलके हम गए थे वहाँ इसे पकड़ने। बड़ी मुश्किल से पकड़ में आई थी। 1 घंटा पूरा टाइम ली थी। पकड़ लिया ना साथियाँ। क्या तो बस ये रही प्यारी मुर्गी, प्यारी मुर्गी। मुर्गी जमीला। हाँ से तेरा नाम है जमीला। अरे क्या है भाई, उसका अभी नहीं करना। ओके बाय दोस्तों।